किडियान सपनों की उड़ान। प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे। आज मैं आपको किडियान पर भेड़ के बारे में बताऊंगा। भेड़ बोले तो शीप। भेड़ एक पालतू जानवर है जिसका हम कई तरीके से इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि भेड़ के दूध का इस्तेमाल हम पीने के लिए करते हैं और भेड़ के नरम और मुलायम बालों का इस्तेमाल हम अपने लिए सर्दी के गर्म कपड़े बनाने के लिए करते हैं ताकि हम ठंड से बच सकें। बच्चों, भेड़ एक ऐसा जानवर है जो एशिया, यूरोप, अमेरिका के जंगल और पहाड़ी इलाकों में पाया जाता है। भेड़ बेहद ही मिलनसार और शांत जानवर होता है जो खाने में बस घास और फूल पत्तियों का इस्तेमाल करती है। भेड़ की लंबाई कुछ 4 फीट के आसपास होती है और वजन में वो 40 किलो से 160 किलो तक जा सकती है और इनकी उम्र बस ज्यादा से ज्यादा 12 साल तक होती है। आपको पता है बच्चों कि भेड़ कई अलग अलग रंगों में मिलती है, जैसे कि सफेद, काली, चॉकलेट ब्राउन और सफेद ब्लैक और ब्राउन मिक्स। भेड़ एक बार में 2 बच्चों तक को जन्म दे सकती है और इनके बच्चे ना देखने में बहुत प्यारे लगते हैं। और अगर हम शीप यानी कि भेड़ों की खूबियों के बारे में बात करें तो भेड़ की सूंघने और देखने की शक्ति बहुत कमाल की होती है। और यही नहीं, भेड़ की याददाश्त भी बहुत ही अच्छी होती है और अगर आप इनसे दोस्ती कर लो तो आपको कभी नहीं भूलेंगे। तो बच्चों, आप भेड़ से दोस्ती करने का प्लान बना सकते हो। वैसे भी ठंड आ रही है, उनके बालों से लिपट कर सो जाना, ठंड बिल्कुल नहीं लगेगी। तो ये थी भेड़ के बारे में जानकारी और कुछ अलग अलग जानकारियां लेकर आता रहूंगा। आप सुनते रहिएगा किडियान।